बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना 3 स्टार यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। तो माशाल्लाह जी, आज डेट है 27 मार्च 2021 और दिन है सोमवार का। तो माशाल्लाह अज़ीज़ का फार्म से सुबह सुबह के मनाज़र हैं फ़िलहाल। और आज जानवरों के हम खुर बना रहे हैं। तो मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स में अपने ख्याल का इजहार भी हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और हमारा अज़ीज़ का फार्म के नाम से फेसबुक पेज है जी, उसको भी लाइक एंड शेयर कीजिएगा। वहाँ पे भी आपको वीडियो देखने के लिए मिलेंगी जी अज़ीज़ का फार्म की, और इसके अलावा अदर वीडियोस भी मिलेंगी आपको देखने के लिए। तो माशाल्लाह जी, जो आज हम बना रहे हैं जानवरों के खुर और नाखून काट रहे हैं इनके जो एक्स्ट्रा बड़े हुए हैं। ये जानवरों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, क्योंकि बिल्कुल इंसान वाला हिसाब किताब है। अगर कोई नाखून बड़ा बढ़ जाए तो इंसान भी डिस्टर्ब रहता है, तकलीफ़ भी शुरू हो जाती है। सेम यही चीज़ है फ़िलहाल। तो जानवर जो है अगर नाखून बढ़ जाए तो बड़ा गिल्टी फील करता है और दर्द महसूस होता है, पेन होता है। इसको जो मर्ज़ी खिला लो, बेशक सोना दे लो, जो मर्ज़ी दे लो, लेकिन ये बढ़ेगा नहीं, ये अपना वेट बढ़ाएगा नहीं बल्कि कम होगा इसका वज़न। तो इसके अलावा ये जो खुर सफाई होती है, ये नाखून तराशने वाला काम जो है, ये तकरीबन हर 3 साढ़े 3 माह के बाद लाजमी ज़रूरी है। तो अक्सर दोस्त देखा है कि वो जब भी ऑनलाइन वीडियो में अपना बछड़ा वगैरह ख़रीदते हैं तो वो सिर्फ़ फोकस करते हैं सींगों के ऊपर। तो उस मामले में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो दोस्त जानवर ख़रीदते हैं ऑनलाइन, वो सिर्फ़ सींगों को ना देखें बल्कि इस चीज़ को देखें कि सींग जो हैं वो कच्चा तो नहीं काटा हुआ। अगर हमारे पास काफ़ी सारे बछड़े हैं जो आए थे शुरू में, जिनके सींग काटे हुए थे कच्चे, वो बहुत दर्द महसूस करते थे और यानी कि वो डिस्टर्ब रहते थे और यानी कि इतना ज़्यादा यानी कि नहीं दे रहे थे रिज़ल्ट हमें। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जानवर ख़रीदते हैं तो सींग जो हो वो कन्फर्म करें कि कच्चे तो नहीं काटे हुए। इसके अलावा वैक्सीनेशन के बारे में भी आप तसल्ली से कन्फर्म करें कि इसकी वैक्सीनेशन हुई है या नहीं हुई, ताकि प्रोसीजर को उस हिसाब से वैक्सीनेशन अज़ीज़ का फार्म पे फिर शुरू की जा सके। ये तो जी माशाल्लाह शाम की फीडिंग मिक्स हो रही है जी। आज काफ़ी दिन हम बिज़ी रहे हैं जानवरों के खुर वगैरह बनाने में, जो वीडियो मैंने आपको पहले दिखाई है। तो अभी ये शाम की फीडिंग अभी माशाल्लाह मिक्स हो रही है, उसके बाद हम ये फीडिंग जानवरों के आगे ट्रांसफ़र करेंगे। ये देखें जी, मिक्स होने के बाद खुराक है जो वो जानवरों को ट्रांसफ़र होना शुरू हो गई है जी। ये पले में बांध के आगे जानवरों को शिफ्ट करते हैं इधर से। ये देखें, ये शफीक भाई लेके जा रहे हैं माशाल्लाह। ये चेक करें जी, माशाल्लाह काफ़ी सारे जानवरों को फीड डाल दी है पहले भी और तमाम जानवर खा रहे हैं अभी। ये देखें, और आज सफाई के बाद हमने वापस इनको इनकी अपनी जगह पे शिफ्ट कर दिया है और बेड भी माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत बन गया इनका आज। ये चेक करें जी, कल हमने इसके परसों हमने ये अंदर से जो पहले वाला गोबर था, जो भी था ऊपर कीचड़ वगैरह था तो सूखा हुआ, लेकिन जो भी था वो गीला हो जाता था, फिर काफ़ी देर तक गीला रहता था। वो हमने सारा इकट्ठा करवा के एक तरफ ढेर लगा दिया। अभी हम गंदम काटने के बाद इसको अपने खेतों में डाल देंगे। ये हमें उधर इस्तेमाल में आ जाएगा, यानी कि यूरिया का काम करेगा। तो नीचे फिर हमने कल इसके जो सहरा की रेता थी वो डलवाई है, वो माशाल्लाह बहुत सारी डलवाई है। उसके बाद आज इसको हमने सुबह सारे यानी कि फ़िट कर दिया है। ये चेक करें जानवरों के सामने, देख रहे हैं आप।
बड़ा वीआईपी किस्म का बेड बना दिया है हर तरफ से। ये देखें, ये खुलियाँ, ये देखें माशाल्लाह, बड़ा वीआईपी सारा निज़ाम हो गया है। और जानवर भी बड़ा हैप्पी फील कर रहे हैं और आज खुर भी बन गए इनके माशाल्लाह। अल्लाह ताला इनको तंदुरुस्ती दे जी, सेहत दे। तो ये चेक करेंगे माशाल्लाह जानवर। ये नुमान भाई का है जी, 135 नंबर गुड़लक है ये 2, कराची से नुमान भाई। और ये आ गया जी मुनीर साहब का है जी 124 नंबर। ये चेक करेंगे माशाल्लाह, ऑटोमेटिक सिस्टम भी चल रहा है, साथ साथ पानी भी 24 घंटे अवेल है। और ये आ गया जी नुमान भाई का गुड़लक 1। ये जी, और ये आ गया जी, और ये आ गया जी स्विंग का सुल्तान अब्दुल लतीफ़ खटक साहब हैं जी पेशावर से। ये माशाल्लाह उनका है। ये आ गया जी 65 नंबर है स्विंग के सुल्तान के साथ। और उसके साथ आ गया जी ये डॉक्टर मुश्तबा साहब हैं शिकागो से। ये माशाल्लाह उनका है। और ये आ गया जी यामीन भाई का माशाल्लाह जी 21 नंबर। और ये आ गया जी आसफ़ भाई इस्लामाबाद से माशाल्लाह, ये भी उनका है। और ये आ गया जी यामीन भाई का 9 नंबर। और ये आ गया जी अली भाई का नुकरा, ये माशाल्लाह जी। और ये आ गया जी इब्राहिम साहब का, और 69 नंबर है ये। और ये आ गया जी 129 नंबर, ये भी यामीन भाई का है। और ये आ गया जी शहजाद साहब का, ये आ गया जी 76 नंबर है जी आसम समदानी साहब, ये माशाल्लाह उनका है। और ये 63 नंबर आ गया जी माशाल्लाह। और ये आ गया जी हीरा 37 नंबर। और ये आ गया जी जुनेद साहब हैं हमारे दोस्त, ये माशाल्लाह उनका है 140 नंबर। और ये आ गया जी 4 बछड़े आ गए जी अपना अशरफ भाई हैं अमेरिका से, ये माशाल्लाह उनके हैं जी। ये माशाल्लाह जी ये 2 बछड़े ये हैं और 2 उसके सामने हैं। और ये दिलबर साहब हैं जी, अपना दिलबर नियाजी साहब हैं, ये 116 नंबर, ये उनका हो गया। और ये आ गया जी 75 नंबर शहजाद साहब हैं। और ये 17 नंबर आ गया जी आसफ़ भाई हैं इस्लामाबाद से। और ये 12 नंबर आ गया जी, ये आ गया यामीन भाई साहब, यामीन साहब हैं जी माशाल्लाह। और ये आ गया 49 नंबर। और ये आ गया 38 नंबर डॉक्टर फरीद साहब का। और ये आ गया इब्राहिम साहब का जी 58। और ये आ गया जी 33 नंबर इब्राहिम साहब का। और ये आ गया जी यूमन। और ये 54 नंबर आ गया जी शहजाद साहब कराची से। और ये आ गया जी स्विंग का सुल्तान। और ये आ गया जी यामीन भाई का 14 नंबर। और ये आ गया जी यामीन भाई का 10 नंबर। और ये राना खावर साहब का आ गया जी कस्बा 6061। और ये जी माशाल्लाह हमारे पास ब्राह्मण आया है जो मैंने आपको इंट्रोड्यूस करवाया था, यामीन भाई का, अली भाई का, ये माशाल्लाह जी ये अली भाई का है। और ये आतिक साहब का है। ये जी लियाकत साहब है मस्कत से, ये माशाल्लाह उनका आ गया। और ये 84 नंबर आ गया जी। और ये आ गया जी हमारे 114 नंबर है। और उसके बाद ये आ गया जी ये तारिक साहब का अपना है जी, हमारा अपना अजीज़ का फार्म का बछड़ा है 71 नंबर। और ये आ गया 130 नंबर। और ये आ गया 43 नंबर, 48 नंबर। और ये आ गया जी मसरूर साहब हैं जी कराची से, ये उनका बैल है, मसरूर साहब हैं। और ये आ गया जी 53। और ये आ गया जी 8 नंबर है जी स्वीडन से, हमारे दोस्त हैं जी हारिस साहब,
ये उनका है जी ब्लैक ब्यूटी, माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत है। ये आ गया जी इब्राहिम साहब का 30 नंबर, माशाल्लाह बिग बैल। और ये आ गया जी मिज़ान 86 फ्रॉम कराची से। तो आज काफ़ी लेट हो गए हैं थोड़ा सा, अभी मगरिब की टाइम है, अंधेरा हो रहा है, जिसकी वजह से मैं थोड़ा जल्दी वीडियो दिखा रहा हूँ आपको बना के। ये 61 नंबर है जी, ये 61 नंबर है। और ये आ गया जी तारक भाई का अपना 81 नंबर, ये 81 नंबर है माशाल्लाह। और ये आ गया जी ब्राह्मण, और ये आ गया जी 11 नंबर, ये 11 नंबर आ गया बैल। और ये आ गया जी 21 नंबर। तो अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ दूसरी चैनल। तो ये आए हैं जी हमारे पास नए मेहमान, ये 3 बैल हैं जी, बड़े खूबसूरत आसम समदानी साहब के हैं ये माशाल्लाह। ये वाला वाइट वाला और ये सामने जो खड़ा है रेड में, बड़ा खूबसूरत बैल है जी। अल्लाह ताला इनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और खूब खिलाए पिलाए और मोटा ताज़ा करे। इनका आना अजीज़ का फार्म पे जी मुबारक हो। और जिस मकसद के लिए लिए हैं जी, अल्लाह ताला इनको उस मकसद में कामयाब करे। और ये आ गया जी अली भाई का माशाल्लाह नया बैल, माशाल्लाह जी। अल्लाह ताला तंदुरुस्ती दे सबको, सबके माल को दे और फिट फाट रखे इनको। ये चेक करें माशाल्लाह। तो अभी दीजिए इजाज़त, क्योंकि अंधेरा हो रहा है काफ़ी। तो इंशाल्लाह ताला सुबह फर्स्ट टाइम वीडियो बनाएंगे तसल्ली से, और तमाम जानवर और पूरा शेड दिखाएंगे आपको। तो इसके लिए जी अपना भी ख्याल रखिए और दुआ में भी याद रखिए। तो इंशाल्लाह ताला सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।